तो आज हम आ गए हैं सोमनाथ दर्शन करने के लिए। सोमनाथ ट्रस्ट से निकल कर यहाँ से रास्ते में जा रहे हैं, जो कि आप देख रहे हैं। इसके बाद हम आ गए हैं महादेव के दर्शन करने के लिए। यहाँ पर फ्री में सोमनाथ महादेव का प्रसाद मिलता है और यहाँ से मंदिर के दर्शन भी कर पाएंगे आप। और यहाँ पर मोबाइल पर्स वगैरह कुछ भी ले जाना अलाउ नहीं है। और ये जो परिसर दिख रहा है, यहाँ पर आप अच्छे अच्छे फ़ोटो भी क्लिक करवा सकते हैं। अब आ गए हैं हम सोमनाथ बीच पर, जो कि आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी लहरें भी उठती है, जो समय के साथ बढ़ती भी जाती है। और यहाँ के ऊपर लोग को बहुत अच्छा लगता है। हमें भी आकर बहुत अच्छा लगा था। आप भी ज़रूर आइएगा और आप हमें भी ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको। और इसी के साथ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।